हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आई होप आप अच्छे होंगे। आज की वीडियो में देखिए मेरे पास ये कार्ड है, इसको तो आप जानते ही होंगे। तो ये जो कार्ड है वो DTH बॉक्स जो होता है हमारा फ्री डिश वाला, उसके अंदर का ये मेन कार्ड है। तो और इसके ऊपर वीडियो भी काफ़ी ज़रूरी मैंने समझी, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। काफ़ी लोग इसको क्या नाम है ख़राब समझकर फेंक देते हैं। जो भी मेरे मैकेनिक भाई हैं उनसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये जो कार्ड होते हैं वो कुछ हद तक रिपेयर हो जाते हैं और कुछ हद तक नहीं रिपेयर हो पाते। तो इसकी जो समस्या ये है कि जो DTH जो कार्ड होता है हमारा ये वाला अली करके, देखिए SK जिस पे लिखा होता है, ये मॉडल 12 अली AB 2028, ठीक है, ये इसका मॉडल नंबर है। तो ये जो ये वाला कार्ड होता है, इसके अंदर जो समस्या है, इसके अंदर वीडियो तो आ रही है बट इसके अंदर जो ऑडियो होती है वो मिस है। तो ऑडियो मिस होने का क्या कारण होता है मैं इस वीडियो में आपको अच्छी तरह बताने वाला हूँ। तो इस कार्ड के अंदर जो है वो साउंड की प्रॉब्लम है। इसके अंदर वीडियो तो आ रही है बट ऑडियो नहीं आ रही है। ऑडियो जो ये वायर दिख रही है इसको आप ध्यान मत दीजिए। मैंने क्या किया था, ये वाला जो सॉकेट है वो खराब हो गया था, तो मैंने इसमें शिफ्ट कर दिया यहाँ से टांका लगा के एक जम्पर, ठीक है। तो ये वाला कार्ड जो है जिसके अंदर हमारी ये वाली IC देखने को मिलती है, ये वो कार्ड है। तो इसका नंबर मैं आपको बता देता हूँ, 4558 है इसका नंबर। इसका नंबर आप देख सकते हैं। आइए देखते हैं इसको फिर कैसे रिपेयर करते हैं। जो IC है वो साउंड की IC होती है, जिसके अंदर हमारा बड़ा IC लगा होता है। जिस कार्ड है वो तकरीबन कुछ हद तक रिपेयर हो जाता है। इसके अंदर 8 पिन का IC होता है, ठीक है। ये पहला जो डॉट दिख रहा है वो इसकी IC नंबर 1 है। तो आइए फिर मैं इसको करके दिखाता हूँ। तो ये वाला जो IC है आपको SMD मशीन से हटाकर आपको दूसरी लगानी है। तो दूसरी कैसे लगाओगे, ये IC आपको कहाँ मिलेगी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये जो IC है मार्केट के अंदर अभी फिलहाल नहीं आ रखी है, तो इसकी जगह आप दूसरा कार्ड ले सकते हैं पुराना। देखिए इस तरह का ये वाला जो IC है वो इसके अंदर हम लगाएंगे। ये फ्लक्स लगा लेंगे, ठीक है, निकालने से पहले SMD मशीन से निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। तो इसका IC हमने निकाल लिया। तो आप देख सकते हैं कितना छोटा IC है इसके अंदर। तो IC लगाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो डॉट है वो आपको इस तरफ रखना है। इसकी जो फर्स्ट पिन है, ये वाली जो पिन है, यहाँ पर इसका डॉट आएगा IC का। तो आपको लगा के दिखाता हूँ, आपको उसी तरह ही लगाना है। ये देखिए कोने पे आपको एक डॉट दिख रहा होगा बिल्कुल छोटा सा, तो वही आपने उसको देख के लगाना है। फर्स्ट पिन हमने उसी में रखा है। साफ सफाई से लगी हुई है। तो ये जो कार्ड है हमने इसका IC बदल दिया है। अब उसके बाद क्या नाम है, आपको सेटअप बॉक्स पे लगाना है। उसके बाद आप चेक करोगे तो इसकी आवाज़ जो है वो आ गई होगी, क्योंकि इसके अंदर यही फॉल्ट आता है सबसे ज़्यादा फॉल्ट, क्योंकि सबसे ज़्यादा IC जो ख़राब होती है साउंड की वो यही होती है। अभी मेरे पास चेक करने के लिए कोई TV या वगैरह कोई सिस्टम नहीं है। 1% ये ठीक हो गया होगा, मेरे को पता है, क्योंकि ये मैं काफ़ी सालों से क्या नाम है कर रहा हूँ, ये ट्रिक आजमा रहा हूँ। तो ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है। आप भी अपने सेटअप बॉक्स या DTH कार्ड में ये वाला जो है फॉर्मूला आजमा सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर